भाई लोग मेरी ये लास्ट बात सुन लेना, अब सब खत्म हो चुका है। अब मुझे फिर वही करनी पड़ेगी 300 रुपए वाली मजदूरी। क्या रखा है अब इसमें? मैं ये पेज अब छोड़ने वाला हूँ, सब खत्म हो चुका है। क्योंकि अब ना कोई मेरी वीडियो को लाइक कर रहा, ना कोई फॉलो कर रहा है। क्या कुछ सपने सजाए थे मैंने कि मेरे भी 1 मिलियन फॉलोवर्स होंगे, मैं भी ये लूंगा वो लूंगा, लेकिन नहीं, शायद आप लोग भी मुझे देखना नहीं चाहते। शायद अब सब कुछ छोड़ने का टाइम आ गया है। ये मेरी लास्ट वीडियो है। अगर इस पर 50,000 लाइक नहीं आए तो कल से अलविदा सबको।